यहाँ पे बच्चों के लिए खिलौने हैं और इसके साथ साथ ये बर्तन, ये जहाँ तक आपको नजर आएगा अच्छा यहाँ पे निज़ाम किया गया। ये है पंजाब की सकाफत, पंजाब के रंग, ये है पंजाब के रंग, एक पुरअमन शहरी। पैन सुनहरी जोड़ा जिंदगी नहीं तो मिला के दिल ना करना थोड़ा आओ बेटा थोड़ा सा चाय पियो बेटा गिलास पी बेटा गिलास देता जी और सब एक पैसा बाहर पड़े के गिलास देता दो चलो जी थोड़ा पियो अपनी बच्चे को गिलास पी देना
बेईमानी नजर आवे खुदा की कसमें मालिका महिलाने इस टाइम पैसे वापस लेके जाओ। इस कंपनी के अंदर झूठ बेईमानी वाला कोई काम नहीं है। बस भाई कितने जा रहे हैं ऐसे? ये हम अभी सूर्य जा रहे हैं, यानी कि बहुत कमाल कुदरत वाले ने वाली गाँव ना हो मालका महिलाने इस टाइम पैसे वापस लेके जाओ। साड़ी दुकान का नहीं एतबार जो भरा देश के बाहर आ रहे हैं ना बोलो पहले कुछ लोग बाद ही चिकन खरीदो। झूठ बेईमानी वाला कोई कम नहीं इस कंपनी के अंदर। अल्लाह की मेहरबानी ना गाँव का खेती खास हमारी जैसा मेरे मौला ने सुधार किस तरह बनाया देखो जरा। अल्लाह ताला ने मुझे वास्ते बनाया है। कोई तो सामने चल रही है थोड़ी पी के भी खाना भी